इंडिया अपनी जुगाड़ से पूरे दुनिया को हैरान करने से कभी पीछे नहीं हटता है। इसका बेस्ट एग्जांपल ये मिट्टी कूल फ्रिज जो बिना इलेक्ट्रिसिटी के चलता है और इसका आविष्कार मनसुख भाई प्रजापति ने किया है। ये कोई आम इंसान नहीं है, इन्हें ऐसे ही आविष्कार के लिए 2014 में डॉक्टर APJ अब्दुल कलाम के द्वारा टू साइंटिस्ट अवार्ड दिया गया था। ये फ्रिज पानी और मिट्टी की मदद से पानी को तो ठंडा रखता ही है, उसके साथ साथ फ्रूट्स और वेजिटेबल को भी कई दिनों तक फ्रेश रखता है। जहाँ रूरल एरियाज में बिजली का इशू है वहाँ ये फ्रिज जादुई तोहफा से कम नहीं। सबसे बड़ा चीज है इसका कॉस्ट जो सिर्फ 3 से 4 हजार रुपए में आ जाता है, जिसे हर आम भारतीय अफोर्ड कर सकता है। तो जहाँ बड़े बड़े MNCs करोड़ों रुपए खर्च करके टेक्नोलॉजी डेवलप कर रहे हैं, वहाँ एक इंडियन ने बता दिया कि टेक्नोलॉजी डेवलप करने के लिए बड़ा बजट नहीं बल्कि बड़ा दिमाग होना चाहिए। इसीलिए तो कहा जाता है इंडिया इक्वल्स टू जुगाड़ प्लस इनोवेशन।